यूट्यूब फैमिली को राधे राधे। आज हम बनाएंगे काढ़ा। आज मेरी तबीयत ख़राब हो रही थी तो सोचा आप लोगों के लिए भी शेयर कर दूं काढ़ा। उसके लिए मैंने 5 से 6 काली मिर्च, 2 लौंग, 3-4 तुलसी की पत्ती, 1-2-3 पुदीने की पत्ती, अदरक और हल्दी की गांठ और गिलोय ले लिया। आज मुझे भी जुकाम बुखार खांसी हो गई तो मैंने अपने लिए बना, सोचा आप लोगों के लिए भी शेयर कर दूं। अब 2 कप पानी एक पैन में कर लेंगे और इसे अच्छे से कूट लेंगे। अब हमने इसे कूट लिया। अब ये गिलोय रह गई तो इसे गिलोय के भी छोटे छोटे टुकड़े करके कूट लेंगे। अब हम इसे अच्छे से कूटते हैं। ये देखिए, अब ये गया कूट। अब हम गैस ऑन करेंगे, इस पर पानी रख देंगे। अब इसे ढक देंगे। ढकने से पानी बहुत जल्दी उबल जाता है। अब हमारा पानी गया उबल। अब इसमें हम इसे डाल देते हैं। ये सब हमने इसमें डाल दिया। अब इसे हम पकने देंगे जब तक ये आधा नहीं रहता तब तक। ये उबलने लगा, देखो। अब मैंने इसमें 1 पिंच काला नमक ऐड कर दिया स्वाद बढ़ाने के लिए। ये बिल्कुल कड़वा नहीं लगता और फ़ायदा भी बहुत होता है जुकाम में इससे। अब ये हमारा उबलता जा रहा है काढ़ा। और अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं। हल्दी कम रह गई थी तो उसके लिए मैंने थोड़ी सी हल्दी और ऐड कर दी। और थोड़ी सी दालचीनी का टुकड़ा नहीं था, पिसी हुई थी, तो वो मैंने इसमें ऐड कर दी। अगर आप लोगों के पास दालचीनी का टुकड़ा हो तो आप टुकड़ा डाल सकते हो। अब हम इसे छान लेते हैं। अब हमारा काढ़ा हो गया तैयार। अब हम इसमें शहद डालेंगे। थोड़ा सा शहद डाल दिया। अब हम इसे अच्छे से मिलाएंगे। अब ये हमारा काढ़ा बनकर हो गया तैयार। ये देखिए, पीने में भी अच्छा लगता है ये। इसका स्वाद कसाला नहीं होता क्योंकि इसमें शहद और काला नमक डाल दिया ना, उसकी वजह से। कितना अच्छा बना है। अब सबको राधे राधे, जय श्री कृष्णा।